الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبه يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله بندہ پروردگار امت احمد نبی دوست دار جار یارم تاب اولاد علی مذہب حنفی ادارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولی صدیق اقصی حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام جن کے جلوے سے مرجائی کلیاں کھلی اس گل پاک محبت پہ لاکھوں سلام اندھے شیشے چلا جل دمکنے لگے جلوہ ریزی دعوت پہ لاکھوں سلام جس سے کھاری کوئیں شیرہ جام بنے اس زلال حلاوت پہ لاکھوں سلام جن کے آگے کھچی گردنیں جھک گئیں اس خدا داد شوکت پہ لاکھوں سلام ان کے آگے وہ حمزہ کی جانبازیاں شیر غران سطوت پہ لاکھوں سلام بارہائے صحف غنچہائے قدس اہلِ بیتِ نبوت پہ لاکھوں سلام جانِ سارانِ بدر و احد پر درود حق گزارانِ بیعت پہ لاکھوں سلام الغرض ان کے ہر منہ پہ لاکھوں درود ان کی ہر خوب و خصلت پہ لاکھوں سلام ان کے ہر نام و نسبت پہ نامی درود ان کے ہر وقت و حالت پہ لاکھوں سلام بے بناوٹ ادا پر ہزاروں
درود بے تکلف ملاحت پہ لاکھوں سلام زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے کلیم و نجی مسیح و صفی خلیل و رضی رسول و نبی عتیق و بصیر غنی و علی ثنا کی زبان تمہارے لیے نہ روح امین نہ عرش بری نہ لوح مبین کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں جو رمزیں کھلی ازل کی نہاں تمہارے لیے اس میں پیدائش سے لے کر 40 سال تک کی بات ہے کہ کوئی نہ روح امین نہ عرش بری نہ لوح مبین کوئی بھی کہیں 40 سال وچ رہ گئے نہ روح امین نہ عرش بری نہ لوح مبین کوئی بھی کہیں خبر ہی نہیں جو رمز کھلی ازل کی نہاں تمہارے لیے خلیل و نجی مسیح و صفی سبھی سے گئی کہیں بھی بنی یہ بے خبری کہ خلق پھری کہاں سے کہاں تمہارے لیے اشارے سے چاند چیر دیا چھپے ہوئے خور کو پھیر لیا گئے ہوئے دن کو عصر کیا یہ تاب و تمام تمہارے لیے سباب و چلے کے باغ پھلے وہ پھول کھلے کے دنوں بلے لوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے حضرات ذی وقار سامعین محترم علماء کرام مشائخ اعظم قراء حضرات نعت خوانان حضرات بانیان محفل اہل علاقہ اہل معاملہ امام صاحب انتظامیہ آپ سارے حضرات بڑے خوش نصیب ہیں کہ آپ نے مسجد کے اندر حضور پر نور شافع یوم مشہور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر کی محفل سجائی ہے. مجھ سے پہلے خطیب پاکستان حضرت علامہ مولانا محمد نواز بشیر جلالی صاحب بڑے احسن طریقے سے آپ حضرات کے سامنے حضور پر نور شافع یوم مشہور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور شان اور آپ کی ختم نبوت کے بارے میں آپ سے گفتگو کر رہے تھے. جو آدمی نبی علیہ السلام کے لیے چند گھڑیاں نہیں نکال سکتا یا اس کے پاس ٹائم نہیں ہے یا وہ بیچارہ تھک جاتا ہے تو اس کو دعوی نہیں کرنا چاہیے کہ میں حضور کا غلام ہوں. بس دل بندہ نمبر ایک, دوسرا نمبر منافق بندہ. ان دو بندوں کا کام ہی نہیں ہے حضور سے پیار کرنا, ان کے بس میں نہیں ہے. منافق تے حضور نہ دیکھ کے ڈیڑھ میل نہ چلے, حضور کا چہرہ دیکھ کے ڈیڑھ میل نہیں چلے. میدان وہ 3 میل مدینہ منورہ تو عبداللہ ابن ابی مقام شوت 1.5 میل, 1.5 میل تو اپنے سنگی لے کے واپس چلا گیا. حضور نو دیکھ کے بھی نہ چلے 1.5 میل. جڑے غلام ہے انہاں کول صرف 8 تلواراں سن بدر دی طرف جانے, کھان واسطے کوئی اور شاید کوئی نہیں, کھجوراں بھی پوریاں کوئی نہیں سن. اگے 1000 بندہ کھڑے آ جڑے اٹھ زبا کر کے شوربے پینے والے سن, لیکن صحابہ کو کسی نے بھی نہیں کیا حضور پر ٹکر تے دیو تو پھر لڑاؤ, پہلے تلوار تو دیو بادشاہ بندے ماں تسی بسانو مروانا ہے. جیڑا بندہ مسیتی آوے تو پہلے پوچھے جی پکیا کیوے, وہ جھوٹ مارنا انہوں حضور نال پیار,
पेशाब कर दी परवाना चक्कर ला के जान दे लालची बंदे आके पुछता है जी पकिया की वे झूठ मारता वो तो लालची है ना या सारी रात उम्र के टिकट ते लालच में मसीती बैठा रहना या महफिल में कि सवेरे उम्र की कुरानदाजी होएगी ते ता मैं जावांगा उस कमीने नु भावे इत्थे रहे ते भावे मदीना पाक जाए उन्हें कुछ नहीं लगना हुजूर लालची बंदे का काम ही कोई नहीं हुजूर नाल प्यार करे जरा पहले आपने देखे टाइम आए वेखिया ते फिर इकबाल कलंदर लाहौरी मुसव्वर पाकिस्तान कहंदा निशान राज अकल हजार हीला मपुर इकबाल कहंदा मैं जदों भी हुजूर दा पता पूछणे अकल कोलो नहीं पूछो अकल को पूछी तो तेन घरों ही नहीं निकल देगी हालात नहीं ठीक हालात बड़े खराब है साहब की करो असि जिंदा नहीं रहना असि रिश्तेदारी नहीं निभानी इकबाल कहना अकल तो तेन घरों ही नहीं निकल देनी जे साहब अकल को पूछते तो हजार बंदा के खड़े आठ तलवारा लैके मदीने चलते कम अज कम 500 तलवार तो हजूर को मंगते पहले कि जरा 500 तो तलवार दो जेडे गुलाम है उन्होंने हजूर ने जो बार बार पूछा तो मेरे आका मौला गुलाम साहब पे नमाज खड़े हो गए अर्ज की हजूर साढ़े को पूछते हो साढ़े को पूछते हो बदर जाना चाहिए कि नहीं साहबी ने गल की थी क्यामत तक मीनारे नूर है जेड़ा बंदा यूरोप की आन का ला के इस्लाम पढ़ता उन्होंने गल नहीं समझ आनी बाल कहना बखिरत राह इश्क मी पोई समझ आई ना बात बचरा आफ्ताब मी जो ये बाल कहता तू अकल दी रात रहनुमाई इश्क दी रात चलना जलिया ते तू मोमबत्ती लेके सूरज तलाश करना एक बाल कहता तू तो बेवकूफ है कभी ये भी होया भी अकल इश्क दी रहनुमाई करे भी एन जाना है एन जाना है ते कहता ये भी कभी होया आज तक कायनात है कि मोमबत्ती लेके बता सूरज ढूंढन निकल पवे इन कभी नहीं होया आज लोग चाहते हैं भाई मोमबत्ती ना मुकाम मुस्तफा तलाश करें और काफरा दी ऐन का ला के इस्लाम पढ़ दे क्योंकि ऐसे था तो चूंकि ऐसे हो गया चू चू दे पुत्रा भाई हुजूर दी मोहब्बत चू चू नाल कदी नहीं आई हां चू चू नाल मोहब्बत कदी नहीं आई मोहब्बत कहां जादी मैं हुन गल इथे करन लगा मैं इस एक हदीस वास्ते पूरी किताब खरीदी मेरे आका मौला घोड़े दा सौदा कीता जो हजूर पैसे देन गया तो वह कह लगा जी तुम तो मेरे नाल सौदा कोई नहीं किया जो किया तो गवाह लियाओ हजूर ने फरमाया कि गवाह तो कोई नहीं सी तू मैं सौदा किया इतनी देर हजरत खुजैमा अंसारी आ गए अर्ज की हजूर की मसला है फरमाया मैं जिन सौदा किया है और पैसे देने की वारी आई तो गवाह मंगता है उस वे बंदा तो है कोई नहीं जे अज तक कोई होंगे ने कहते जी अजर कोई शरा जाए कि मैं थोड़ी गवाही दे दिया है ऐसा तो कोई नहीं हुजूर की फरमांदे शरीयत दे जाय दे ऐ साबी नहीं पुछया खड़या खड़या साहब शरीयत कोल भी नहीं पुछया हुजूर सामने मौजूद है ते कम अज कम इतना फतवा तक पूछ लेंदे हुजूर पे हैसा नहीं तुम्हारी इज्जत ते पहरा देना जायज है कि नहीं इकबाल कहता है इतलो दिलो ने कहा था मुर्शिद अवली है इश्क इश्क ना हो तो शरोती बुत कदा है तसव्वुरात सिदके सलील भी है इश्क और सब्र हुसैन भी है इश्क और मारका है वजूद में बदलो हुनैन भी है बारगाह ने फरमाया सुन्नी हर गल अंगूठी चूमने दे दे मोहब्बत नहीं होती अन्ने वाह हुजूर नाल मोहब्बत कर सोचा हुजूर को भी नहीं पूछा चलो हुजूर को डर लगता सी सिद्दीक अकबर को पूछ जाने
ਜੇ ਸਦੀਕ ਅਕਬਰ ਕੋਲ ਵੀ ਡਰ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਨਰਮ ਹੈ, ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਮੌਜ਼ਨ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਫਤਵਾ ਪੁੱਛ ਲੈਂਦੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਬਹਿ ਕੇ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਆਪ ਦਵਾਈ ਦੇਣ ਲੱਗਾ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਖੜੇ ਖੜੇ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ, ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਦਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੌਦਾ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਦਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸੌਦਾ ਕੀਤਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਖੁਜ਼ੈਮਾ ਤੂੰ ਐਸੀ ਤੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਦਵਾਈ ਕਿੰਝ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਹੁਣ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, थोड़ी थोड़ी आला हजरत बरेलवी फरमाते हैं, हजरत खुज़ैमा अंसारी खड़े हो गए, अर्ज की थी हुजूर मैं गवाही इस वास्ते दी कि सद्देको का आला खबर सवाए वल्लाह अला सद्देको का आला अरबी। हुजूर इस ज़माने में जो सुना रब है, जन्नत है, दोज़ख है, क़यामत आनी, ते तुसी इस ज़माने में जो फरमा रहे हो मैं सौदा कीता ते मैं तुहाडी तस्दीक न करां। कोई परेशानी वाली बात कोई नहीं, कोई डरी बैठे जो हुजूर का नाम ही खुल के नहीं लेना, फिर दुनिया का कोई मकसद बल करके नारा लाओ। मैं नहीं कभी नारे लवाए, आप लाया तो फिर मैं तुम दस लगा कि नारा किंज लाना। अद्धी राती भी हजरत आमिर बिन अकबा बुखारी शरीफ है नहीं है, अद्धी राती गज़वा खैबर की तरफ जाते हैं, हजरत आमिर बिन अकबा हुजूर की नाल पड़ी ते हुजूर जाग पे, उन्होंने नवाज पड़ी बा कमाल सी, उन अद्धी राती हुजूर की नाल पड़ी ही नाल पड़ी, अल्लाहुम्म लौला अंता मा हदैना वला तसद्दकना वला सल्लैना फाग़फिर फ़िदा लका मा बक़ैना मालकियन सकीनतन अलैना। अल्लाह के नाम से शुरू, हुजूर जे तुसी ना आउंदे ते नमाज़ कित्थों होनियां, जे हुजूर तुसी ना आउंदे ते फिर असी ज़कात कित्थों देणियां सन। ते हुजूर ने पूछा कौन नाप पढ़ रहा, हुजूर ने नहीं फरमाया नाप पढ़ने का भी कोई टाइम होता है, मेरे सहाबा सोए हुए हैं, इसको नाप की पड़ी हुई है। अभी कहने जी तुसी नाता बगैर बगैर टाइम तो पढ़ते हो, मैं तो आमिर बिन अकबा बगैर टाइम तो नाप पढ़ी, अद्धी राती नाप पढ़ी, सुते हुए सहाबा ने जगा दिता। हुजूर ने पूछा है केड़ा बंदा जेड़ा अद्धी राती नाप पढ़ रहा, फिर हुजूर ने उन्होंने दुआ दी, शाम कह जी सहाबा ने नाते पढ़ी, मैं कहा सहाबा पैसे नहीं देने जी, पैसे वापस, ये पैसे नहीं देने, आप चुप करके जेब में पाग रखो, तुसी पैसे ते ला दिता सारी कौम नूं, पुत्र लैके नवाज शरीफ भी उसका पुत्र भी हैलीकॉप्टर ते पिया फिरदा, पांच लाख का हैलीकॉप्टर कहता सी जेब में लाए, मैं कहा जेब में लाए ते सामने सुते हुए जवान धी नूं बंदे ने गोली क्यों मार दी, वो कहता सी काले ते दाखले ते पैसे मेरे कोल कोई नहीं, अपने आप में फिर उस बंदे गोली मार दी इलेक्ट्रीशियन। मैं कहा शहबाज शरीफ का पुत्र पांच लाख हैलीकॉप्टर ते फिरन दे बजाय उस बंदे नूं एक लाख देंदा ते अपनी जान भी बच जाती, उसकी धी की जान भी बच जाती। मैं उस वाक्य को मैं नहीं पढ़िया तारीख के किसी जवान धीर कदी गोली मारी हो, असि गल करिए है मौलाना साहब आप सियासी बात कर रहे हैं, मैं तो तू जानता है रसूलुल्लाह ने की फरमाया, मुसलमान ही कोई नहीं जिदा हमसाया भूखा सो जाए, जवान धीर कदी गोली किसे नहीं मारी, उस बंदे ने अपना जनाब भूखा लिखा, उन्हें कहा कुछ भी कोई नहीं, मेरी धीर को मेरे को दाखले के पैसे कोई नहीं सर, मेरी धीर ने पैसे मंगे मैं भी मार दिता अपने आप को ना, जेडे धीया वाले नो गल समझ दें कि धी नो तो बंदा इंज भी नहीं मारदा, उन्हें पता है मेरी धी मजलूम है, इस घर भी पुत्रा तो बाद टुकर खांदी थी, अगले घर तो खुदा जाने की बनना है, धीया के उत्ते तो चंड भी कोई नहीं उगरदा, इंज करके भी नहीं उगरदा, जेडे धीया वाले ने इस मसले नो समझ दें, मैं भी धीया वाला, धीया नो तो बंदा उच्चा भी कोई नहीं उगरदा घर, उन्हें पता है बेचारी मेरे घर भी दो नंबर ही टुकर खाना, पुत्रा को कोई बच्चे का तो कुछ करबे करने अगे जाके तो वैसे भी जो इतनी चंगी होती तो इंज क्यों होती, धीया नो गोली कोई नहीं मारदा। ऐ उलमा बयान करन कम एक दरख्वास्त से एक बाल कहता हम तो सिखा दी अफरंग ने जिंदगी की, इस दौर का मुल्ला है क्यों नंगे मुसलमान, एक बाल कहता असि तो यूरोप ज्यादा हो ही गए ते मौलवियां मिंबर ते बैठ के हक बयान क्यों ना कीता,
इकबाल कहता है एक गल तो हकीकत है, इन्होंने सारी जिंदगी इस्तंजे के मसायल ही बयान करते रहना नमाजा के। इस तो अगे भी कोई दीन है कि कोई नहीं? इस तो अगे कोई दीन नहीं हुजूर ने हुकूमत फरमाई तो तुम क्यों नहीं मिंबर उत्ते हुकूमत दी गल करते ताकि कोई अपनी जवाना धीन क्यों कोई गोली मारे? पिछले साल 1600 बंदे ने जनाब खुदकुशी की, जिम्मेदार कौन है? हजरत उमर के जमाने अल मुस्तदरफ एक इमाम ने लिखा कि अब्दुल्ला बिन उमर साल तो बाद अपने अब्बा जी की खाब हजरत उमर आया अपने पुत्र की खाब पसीना पसीना होया है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर पूछा अब्बा जी की बनया? हजरत उमर कहने लगे पुत्रा जे रब का करम ना होंदा रहमत ना होंदी ते उमर ते फस गए सी। ना खान भी आके पांच किस्म के कपड़े पा के जनाब मैं इतने तो गुजरात के बाबा नवाब दीन साहब सन बंदे को बुढ़े बाबे जानते हो सन बाबा नवाब दीन और नक्शबंदी वाली टोपी पाते तैयार बंदा सी। मैं 1975 उसे जेल जनाब नाथ सुनी जामे मस्जिद ईदगाह मैं पढ़ता सी ते बाबा जी के हाथ पिंड पेंडू वाली जुत्ती ते बाबा जी इतने रख के नाथ पढ़ते हो सर बाबा नवाब दीन गुजराती इतने रख के नाथ पढ़ते सन मोहम्मद का दर छोड़ कर जाने वालों हुआ ना गुजारा तो फिर क्या करोगे? हमें क्या चलो तुम खुदा ही को मानो खुदा कर ना मानना तो फिर क्या करोगे? मैं वो नाथ खान सुने आज नाथ खाना ने जेड़ी अनंत पट्टी हुई पहले इतने दो तो फिर इतने दो तो फिर इतने दो तो फिर इतने दो तो फिर इतने दो। मैं आखिर तू सदा कर दीन का या तू दीन दरान मार की तू कमाई की थी दीन दी जी हुजूर दी उम्मत को इतने पैसे दी तू डिमांड करना तू कीता के वे तू कोई जनाब फतह कीता है कोई खैबर गया कोई बदर गया सुत्या सुत्या घर ना था नहीं पदरी नमाज भी तू पढ़ना के कोई नहीं हुजूर दी उम्मत को की डिमांड करना तू जे क्यामत वाले दिन हुजूर ने पूछ लिया मैं तो बगैर पैसे तो मैंने लोग आते पत्थर मार देते तू की मेरे दीन की खातिर पत्थर खा दे। अब तुसी भी जनाब खुश हो कौम भी खुश है उत्ते भी खुश हैं भाई दीन दे अंदर वाली गल नहीं करनी साडे नाल खान ते खतीब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम बल हजरत हलीमा सादिया दे घर गए ऐसे तक गल करके छुड़ी साल मैं 74 तो ही तकरीर सुनता आया अगली भी गल करो हुजूर हजरत हलीमा सादिया दे घरों वापस भी आए फिर रसूलुल्लाह ने ऐलान नबूवत भी फरमाया फिर हुजूर ते उजरियां भी पईयां फिर हुजूर खंदक भी गए कोद भी गए हुनैन भी गए तबूक भी गए फिर हसनैन जरा इमाम हसैन करबला भी गए इमाम अबू हनीफा का जनाजा जेल च उठा इमाम अहमद बिन हंबल नु कोड़े भी पे इमाम मालिक कैद भी रहे मुजद्दद अल फिसानी के लोग दाड़ियां पकड़ के जनाब लिपट भी गए। ऐ गल्ला जिने करनियां सैयद के फैद अली काफी फांसी के फंदे नु वेख के लाता भी पड़ी ये अगला दीन किने दसना है। मैं कभी भी नरम बात नहीं की थी गरम बात ऐ मैं जी गल कर रहा ना हो सकता कोई शबाज शरीफ के चमचे थे बैठे होंगे जिन्हें उन्होंने कल में कोई पढ़े होंगे कि जनाब मौलाना साहब तो सियासी बात कर रहे हैं एक अपनी तेरी धी ते बीती होनी फिर मैं पूछता वो तो बेकाली धी भी ना गोली लग गई अपनी इन्हों दी धीया ने किसी ने गोली लगी होगी ना इन्हों फिर पता होगा कि धीया का दर्द कितना होंगे। और मैं तो सियासी गुफ्तगू शुरू कर दी और साड़ी कौम में तो हजम होनी कोई नहीं हालांकि मेरे आका मौला ने उलमा की जिम्मेदारी लाई हुजूर दी अपने उम्मत दी उलमा की जिम्मेदारी लाई हुजूर मैं हदीस से बात सुनो ताकि अगली उलमा भी थोड़े जे दलेर होवन भाई असि साडी ड्यूटी मैं आज तक स्पीकर दी बंद कीता मैं लाहौर सैन भी कभी नहीं कीते पुलिस वाले लेके के आंदे मैं तो क्यों सैन करा ते गलत बात दे खिलाफ ही गलत काम शरीयत दी गुदार लिया फिर मैं सैन करना स्पीकर नहीं चलोगे मैं कह ये खिलाफ शरा बात है स्पीकर हक बात के लिए तो चलेगा। हाँ जो मौलवी गलत बात करे मौलवी की जबान काटते हो मैं तो इफ्तिखार चौधरी ने भी कहता सी मेरी तकरीर बुलाओ चे मैनू भी नाल बुला मैं कहते हाई सुप्रीम कोर्ट में मेरी सुन मैं तुम दसा सी स्पीकर क्यों चला दे तो कोई सिख रहा है कोई हिंदू रहा है जो तेरा स्पीकर में चलाई भाई तुम्हारी गल नहीं कर रहे तुम बेशक ना चलाओ मैं अपने लाहौर की गल अपनी मशीन में चला क्यों ना चलाओगे पाकिस्तान बने किस वास्ते सी हुजूर के दीन वास्ते बने किसी की बदमाशियों वास्ते बने गुंडागर्दियों वास्ते बने इन्हें दिया गुंडा करने वास्ते बने पाकिस्तान का मतलब क्या मोहम्मद रसूल 90,000 मुसलमान दिया धीया रह गया पाकिस्तान जब बने कितनी 90,000 मैं नहीं लिखा मेजर मीर अफसर ने लिखा पाकिस्तान किताब
90 हजार मुसलमान दी कुड़ियां रह गई हिंदुस्तान हिंदू ते सिख जमदिया जमदिया मर गई वो इस इंतजार च रही कि हने कोई मोहम्मद बिन कासिम घोड़े लैके आ रहा हने कोई तारिक बिन ज़ियाद कश्तियां चला के आ रहा हने कोई महमूद गज़नवी जनाब सोमनाथ के मंदिर वाला आ रहा उन्होंने की पता सी केबला वेखते सौण गए तो केबला वेखते जागण गए जड़ी मुसलमान दियां सफा मरवा के दरम्यान नहीं लग सकदियां उन्होंने कबड्डी मैच वास्ते हिंदुस्तान भेजा जा रहा है कबड्डी वेखो सिख रैफरी सिख मुसलमान की कुड़िया रैफरी बड़ी खड़े अखबार की खबर मैं दस रहा मेरे घर कोई केबल वगैरह नहीं ना मेरे घर कोई टीवी है मतलब समझो मौलाना साहब जी मैं केबल वेखी होंगे ना तो यह गल नहीं सब करनी बेहयाई बेगैरती इंसान का अंदर मार दे अखा के तबाही मचा दें इंसान की इस उम्मत यूसुफ हजरत दसो जी कि साहब मेरे नाल पता है जी उसताद ने दस उसताद ने कुट देना हाँ जी हुसन खत्म हो जाए जवान भी बुढ़े नजर आते क्यों यूरोप नु पता है इन्होंने नबी ने जो गल फरमाई दी गल बैठ रही आखिर सारी सारी रात के बला व्यक्ति सो गए प्यो अलहदा वेख रहा पुत्र अलहदा वेख रहा सवेरे उठ के महमूद गजनवी जमने अपने आप बदलो मैं गल पास लै गया मैं गल और पास ये बड़ा जरूरी हो आम उलमा जी मैं उलमा मैं सारे उलमा जितने बैठे हो तुम्हारे पैरों की खाद भी नहीं है पहले मैं दस देव मतलब बाद समझूगी मौली साहब बड़ी ना ना लेकिन जिम्मेदारी अपनी समझो मेरे आका मौला ने फरमाया लम्मा वक्त बनू इसराइल फिल महासी फरमाया जदों बनी इसराइल जवाब दे गए हालात का मुकाबला न कर सके हुजूर ने फरमाया फजालसुहुम फी मजालिसिहिम वाकलूहुम वशारबूहुम फिर उलमा ते कौम इकट्ठे हो गए उन्होंने बहन लग पे उन्होंने खान लग पे उन्होंने पीन लग पे मेरे आका ने फरमाया ضرب الله قلوب بعضهم ببعض फिर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल दे मौलविया दे ते अवाम दे दिल ऐ मिला दिते फिर सब दाड़ियां दे पगड़ियां दे फर्क रह गए फिर जो कुछ मौलवी सन एहो कुछ उलमा अवाम सी जो कुछ अवाम सी जो कुछ नहीं ते फलान हम अला लिसान दाऊद व ईसा बिन मरियम फरमाया जनाबे दाऊद और जनाबे ईसा दी जबान में अल्लाह ने उन्हां ते लानत भेजी फिर उन्हां मौलवियां अगली गल जी अपनी उम्मत दे उलमा दी वारी आई कि हुजूर फजलस रसूलुल्लाह वकान मुत्तकियन अब्दुल्लाह बिन मसूद इस हदीस पाक दे रावी कहंदे हुजूर टेक ला के बैठे सन हुजूर उठ के बैठ गए आपने फरमाया ला वल्लजी नफ्सी बियदिही फरमाया नहीं नहीं मेरी उम्मत के उलमा ने ये काम नहीं करता हुजूर ने इतना इत्माद अपनी उम्मत दे फरमाया ला नहीं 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 उस जात की कसम जिसके कब्जा कुदरत पे मेरी जान है मेरी उम्मत के उलमा ने ये काम नहीं करना कि हालात जैसे भी हो ऊपर औरंगजेब आलमगीर हो या जहांगीर हो अकबर हो या शेरशाह सूरी हो कोई भी मुशर्रफ हो या ज़ियाउल हक हो नवाज शरीफ हो या बेनजीर हो पर मैं मेरी उम्मत के उलमा ने ये काम नहीं करना लतामुरुन्ना बिल मारूफ वलतनहमुन्ना अनिल मुनकर फरमाया सदा मेरी उम्मत के उलमा ने हक बात बयान करनी बस ये मेरी उम्मत की उलमा की हमें तो रोकता है ना तो हम कहते हैं एक मैं इसलिए स्पीकर गद्दी की बात की है मैंने कहा एक तुम्हारा तुम्हारा कानून है एक ड्यूटी हमारे हाथ का मौला ने हमारी खुद लगाई है तुहाड़ी असी कानून नहीं मानना असी तो हुजूर दी गल माननी अगे मेरे आका ने जिहड़ी गल कीती ओह सियासी गल है फरमाया वला ताखुज़ुन्ना अला यदि ज़ालिम फरमाया मेरी उम्मत दे उलमा जदों ज़ालिम नूं वेखण ते ओहदा हथ नप्पण क्यों जुलम कर रहा तेन समझ कोई नहीं हुजूर दी उम्मत ते जुलम करना ये मेरी उम्मत दे उलमा दी डिप्टी ते अगली बात फरमाया भावे सऊदी अरब रियालां दे बोरियां खोल देवे ते भावे ईरान बोरियां खोल देवे अहले सुन्नत इंज रवन सिद्धे तीर हां नबादतुल मुस्लिमीन वाले नाल बैठन ते ना किसी होर नाल बैठन ना घोड़े दी हमायत करन ते ना किसी होर दी हमायत करन हां हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत दे उलमा दी की जिम्मेदारी वला तातिरुन्ना अलल हक अतरन जेड़ा भी हक तो इधर उधर होवे ओदा हाथ नपन वला तकसुरुन्ना अलल हक कसरन उनु हक ते ले आके पाबंद कर देवन किधर जा रहा है दाता दी अजमेरी का ये रास्ता मुकद्दम फसाने का ये रास्ता इमाम अहमद रज़ा बरेलवी का ये रास्ता है ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का ये रास्ता है बाबा फरीद का ये है और जनाब ख्वाजा अबुल हसन खरकानी का ये राह है इमाम आजम अबू हनीफा का ये राह है
ਇੱਥੇ ਜਨਾਬ ਕੋਈ ਸਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਉਹ ਭਾਬੀ ਐਵੇਂ ਥੋੜਾ ਬੋਲਿਆ ਉਹ ਸਾਜਿਦ ਮੀਰ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖੋ ਤੇ ਉਹਨੇ ਗੱਲ ਕਿਤਨੀ ਵੱਡੀ ਕੀਤੀ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਘੋੜੇ ਦੇ ਜਨੂਸ ਪਰ ਵੀ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾ ਦੋ ਮਿਲਾਦ ਦੇ ਜਨੂਸ ਪਰ ਵੀ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾ ਦੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਮੀਨਿਆ ਘੋੜੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਨੂਸ ਘੋੜੇ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਬਾਈ ਫੌਜ ਦਾ ਕਿਹੜਾ ਰਿਟਾਇਰ ਘੋੜਾ ਕੱਢਦੇ ਸਾਨੂੰ ਉਸ ਨਾਲ ਗਰਜ਼ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਘੋੜੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਨੂਸ ਘੋੜੇ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਆਮਦ ਕਾ ਜਨੂਸ ਨਹੀਂ ਰੁਕੇਗਾ ਰਹੇਗਾ ਯੂਹੀ ਉਨਕਾ ਚਰਚਾ ਰਹੇ सऊदी अरब को इतने माल खा लिया तू ये मिलाद नबी ने खिलाफ तू भौंकड़ लग गया कि ऐसी मर गया वारिस बैठे ना उलमा है वारिस बैठे तू ना वारिस समझे हुए ने सुनत मिलाद का जुलूस होगा और उसमें लब्बै या रसूलल्लाह का नारा होगा इंशाल्लाह लब्बै या रसूलल्लाह का माना जानते हो हुजूर भावे 1400 साल गुजर गए लेकिन आज भी तुम्हारी इज्जत वास्ते सी हाजिर हैं कर लेकिन फरमाया मेरे दुश्मनों के सामने पसंद है ऐसी चाल ये हुजूर ने खुद पसंद फरमाई है इस बात को कि मेरे दुश्मनों के सामने ऐसी बात होनी चाहिए और उमरा कजा के मौका पर इस वास्ते ऐ गल्ला भी बयान करनी चाहिए क्यों जी तो लेके थले तक इस्लाम अमन का दर्श देता है वह गजी अलहमदो तो लेके वन नास तक अमन ये जो हो भी कोई शायद कुरान इस्लाम अमन का दर्श देता है मैं कोई अमन का दर्श देता है गैरत का दर्श भी देता है हाँ गैरत का दर्श भी देता है कि अलहमदो तो लेके वन नास तक अमन ही अमन है अमन ही अमन है अमन ही अमन ओ नबीना जड़ा ओ अरफात ओ भी ये उधर नसारा के खुतबे पे पढ़ता होते मैं कहता इस्लाम अमन का दर्श देता है मैंने कहा अमन का दर्श जरूर देता है लेकिन जब नामूस रिसालत पर बात आए अबू दाऊद शरीफ के अंदर भी बुखारी शरीफ के अंदर भी मौजूद है सहाबी आए अर्ज की हुजूर इब्ने खत्तल जो हुजूर के खिलाफ शेर पड़ा करता था लौंडियां रखी हुई थी हुजूर के खिलाफ बकवास करता था फतह मक्का वाले दिन सहाबा ने कहा वह मुतअल्लिकुम बिस्तार काबते हुजूर होते काबे के खिलाफ से बिच अड़ गया हुन की करिए हुजूर ने फरमाया उक्तुल उठी कत्ल कर दो मैं कहा काबे का दीवार ते काबे का खिलाफ भी तू साखी रसूल ने बता सके ते गवर्नर बच सकता सी गुस्ताख नबी की एक सजा हर कोई अपने ऐप जनाब गाड़ियां जा रही हैं क्यों जी ऐ ते तुहाडे बॉर्डर नेड़े उधर एक तोप इधर मारे गोला ते पाकिस्तान दी तोप हरकत ते जा जांदी मैं कहे जी की होया कहंदे जी साडी खिलाफवर्जी हो गई ते मैं कहा तू पाकिस्तान किथों बणदा तुसी किथों जमदे दे हुजूर नूं आउंदे ते तुहाडी जमीन उते गोला करे ते तुहाडी तौहीन हो गई ते जिन्हां दे सदके सारी कायनात बणे और जिहड़ा मर्ज़ी भौंकदा रहे उस वास्ते तुहाडीआं बकूका क्यों नहीं हरकत ते जांदी सानूं ज़बान ही कोई नहीं बोलण देंदा कहली मौलाना साहब हल्की बात करो मैं कहता फिर उधर घोड़ा आवे ते आपको फूल भेजा करो हाँ होते कहाँ खलीलो बिना काबा मिना मौलाद वाले साहिब भी सब तेरे घर की है और मौला अली ने वारी तेरी नींद पर नमाज और वो भी असर जो सबसे आला खतर की है बल्कि सिद्दीक दार में जान उन पे दे चुके और हिफ्ज़े जान तो जान फुरूज़े मुरद की है हाँ तूने इन्हें जान दी इन्हें फेर दी नमाज पर वो तो कर चुके थे जो करनी बशर की है साबित हुआ कि जुमला फराइज फुरू है असल उसूल बंदगी उस्ताद भर की है तुसी कभी प्रोटोकॉल इन्हां दे वेखे नहीं लाहौर असी वेखदे इन्हां दे प्रोटोकॉल
एक बंदे की हिफाजत वास्ते जरा पूरी मशीनरी हरकत च आ जाती ते मौलवी जबान नाल भी हुजूर दे मिंबर ते बैठ के नबी दी इज्जत दी गल ना करे। कभी तुम सोचिया ने गल कि इन्होंने प्रोटोकॉल इन्हों की जान की हिफाजत वास्ते इन्हों की नामूस की हिफाजत वास्ते हाँ जी पंजा गन अगे पिछे की क्यों नहीं सदर साहब जा रहे। मैं क्या इसकी क्या हैसियत है, इसकी हैसियत के लिए तुम पूरी फौज और हुकूमत हरकत में है तो जिन्होंने सदके सारी कायनात है उन्होंने नामूस की गल भी मौलवी लगे मेरे डेडे च भी दर्द पै जाना जी तू माड़ा मुमताज कादरी के खिलाफ तेन बिल आता मुमताज कादरी का। मुमताज कादरी एक लम्हे के लिए भी मुजरिम नहीं है। अगर मुमताज कादरी मुजरिम है तो हजरत उमर से लेकर खाजी अलमुद्दीन तक कोई भी नहीं बचता, कोई भी नहीं बचता। हाँ बिल्कुल तयशुदा बात है, इकबाल भी नहीं बचता, कैद आजम भी नहीं बचता। खाजी अलमुद्दीन ने पूछ के मारे सी राजपाल को, अदालत को पूछ के मारे सी मावराया अदालत कतल किया गाजी अलमुद्दीन ने। मोहम्मद अली जना 14 जून में मुकदमा लड़न आ गया, 14 जुलाई 14 जुलाई में मुकदमा लड़न आ गया लाहौर गाजी अलमुद्दीन का। उसको समझ नहीं सी मावराया अदालत मारे अलामा इकबाल बाद लफ्ज तारीखी बन जाने ना। अलामा इकबाल एंड जनाबे पढ़ने तो पहले खड़े हुए हजरत पीर सैयद दीदार अली शाह साहब, मियां ताले मन खड़े, मौली जफर अली खान खड़े, पीर सैयद दीदार अली शाह साहब खड़े। उस मौके पे इकबाल ने गल की थी, उन्हें क्या शाह जी असी ते गल्ला ही करते रह गए, तरखान का पुत्र बाजी लै गए। इकबाल ने भी दीन ना समझ आया, पीर सैयद दीदार अली शाह भी समझ ना आया, जिन्हें जाग गए कि फिर कातिल कातिल का जनाजा पढ़ाया। मुमताज कादरी कातिल है तो अलमुद्दीन कौन है जी? कातिल का जनाजा पढ़ाया सैयद दीदार अली शाह इकबाल कातिल के बारे में गल की थी कि असि तो गल ही करते रह गए, तरखान का पुत्र बाजी रह गया। और हजरत पीर सैयद जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह जब तो जनाजे नाल चल रहे सन ना गाजी अलमुद्दीन दे नाल ते आप एक सब झुकाए हुए सी ते नाल रोंदे जा रहे सन ते अपने मुरीदां नूं फरमांदे सन वाह मुरीदो मैं बड़े बड़े बादशाहां दी सूरतां ते सीरतां पढ़ियां, मेरे दिल च कभी तमन्ना नहीं हुई मैं फलाना बादशाह होंदा, मैं बड़े बड़े बुजुर्गों के हालात पढ़े मेरे दिल च कभी तमन्ना नहीं पैदा हुई मैं फलाना बुजुर्ग होंदा। पीर सैयद जमात अली शाह साहब फरमान लगे मेरे मुरीदो आज मेरी यह तमन्ना है कि इस चारपाई उत्ते इल्मुद्दीन ना होंदा जमात अली शाह होंदा। ये साडे बुजुर्गों ने साडे वास्ते गल्लां कीतियां ते क्यामत तक हुजूर दी इज्जत नामूस दे वास्ते डंडी ना मरियो। जमात अली शाह भी इतनी वड्डी गल कर इस वास्ते कीती साडे वास्ते कीती ताकि क्यामत तक कोई इन्हां ने समझे उसकी तो गाड़ी नहीं थी, वो तो अजी अभी तो उसने तो नमाज़ी भी नहीं पढ़ी थी। पीर जमात अली शाह साहब साडे वास्ते गल कीती। और हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर अबू मुस्लिम फौलानी जब हुजूर की खत्म नबूवत पर पहरा देकर आए आग के अंदर दाखिल हुए, वो तो मौलाना ने मैं वो और मौका होगा तो आपको पूरी हदीस सुनाऊंगा, मैं जो बात करने लगा हूँ अबू मुस्लिम फौलानी ताबी है सहाबी नहीं। हजरत उमर ने दरमियान में बिठाया उनको, सिद्दीक अकबर को दाएं तरफ खुद बाएं तरफ बैठे और अबू मुस्लिम खौलानी को फरमाया अब बता तू अब आग में कैसे दाखिल हुआ था, अब बता अबू तेरे साथ असद अंसी ने क्या जुल्म किया। और जब ये बात मुकम्मल हो गई तो अबू मुस्लिम खौलानी आगे बढ़े फतह कदम आला अबू बकर फकाल इस्तगफिर ली। अबू मुस्लिम खौलानी सिद्दीक अकबर को कहने लगे तुसी मेरे वास्ते दुआ मांगो। पता है सिद्दीक अकबर ने की किया? फरमाया अंता हक्को, फरमाया आज सिद्दीक तेरे वास्ते दुआ नहीं करेगा, आज तू दुआ करेगा। इन्नमा उल्की दफिन नार फलम तदुरहु फस्तगफिर ली। सिद्दीक अकबर कहने लगे बाबा भावे मैं असल खल्क बाद रसूला लेकिन आज तू मेरे वास्ते दुआ मांगेगा इस वास्ते कि अल्लाह के रसूल की इज्जत की खातिर तुझे आग में डाला गया तो आग ने तुझे कुछ नहीं कहा। सिद्दीक अकबर की फरमाए अस्तगफिर ली, ऐसा मैं तर्जमा नहीं करता जो लफ्जी माना बनता है, सिर्फ मैं तर्जमा इधर करना कि दुआ मांगिए मेरे लिए। सिद्दीक अकबर अबू मुस्लिम खौलानी को दुआ मंगवा के हजरत उमर के दरमियान एक बिठा के दसिया क्यामत तक जरा नबी की इज्जत दे पैरा दे भी इज्जत इन करीबी भी वैसा की थी क्यों जी वरना उन्होंने कड़ी लोड़ सी दरमियान एक बिठाना दो बुजुर्गों के आगे एक तरफ अबू बकर बैठे दूसरी तरफ हजरत उमर बैठे ताबी बल्कि मामे रब्बानी ने तो इतने तक लिखा फरमाया कि हजरत वैसे करनी खैरुत्ताबीन होने के बावजूद हजरत वाशी बिन हरब जिन्होंने हुजूर को एक बार देखा उनके पहले मकाम को छू भी नहीं सके वो भी तो ताबी है कि नहीं कि खैरुत्ताबीन है ताबीन है जो सब तो बेहतर है लेकिन हजरत सिद्दीक अकबर दुआ के कोल करवा रहे ये साढ़े वास्ते दस असी क्यामत तक नबी की इज्जत जरा पैरा देगा उन्होंने मामूली बंदा नहीं समझना। हम 3.5 साल हो गए साड़ी कौम बैठी अभी तक फैसला नहीं कर सकी मुमताज कादरी कातिल है ये हीरो है
कातिल है, ये हीरो है। और सानू हर साल ये तकरीरा करनी पैनिया, मौलाना खत्मे नबूवत उत्ते तकरीर कर रहे सर, ये तकरीरा सानू करन दी लोड़ मुसलमाना विच कोई नहीं। मौलाना जिहड़ी गुफ्तगू ते मौलाना बड़ी मोहताब की थी, तुसी सोच सकते हो जिस बंदे पुलिस आले ने या जिस फौजी ने उस मुसलमान नू गोली मारी, वो क़यामत वाले दिन हुज़ूर दी बारगाह विच किन जाएगा, किन जाएगा हुज़ूर दी बारगाह विच? खत्मे नबूवत दा नारा लगे तो मुसलमान गोली मारते हुए 10,000 मुसलमान शहीद होए 53 दी तारीख। मौलाना तो बड़ी रख रखाव नाल गल्लां कीतियां, वरना बचता कुछ नहीं पाकिस्तान दा। 10,000 मुसलमान किस जुर्म में शहीद होए? ताजदार खत्मे नबूवत जिंदाबाद, ये भी जुर्म है, ऐ जुर्म है इस मुल्क के हुज़ूर दी खत्मे नबूवत दा नारा लाना। ते मिर्ज़ाई जेड़े तो कुत्ते कुत्ते भी नहीं पढ़ते, कुत्ता भी कहना मिर्ज़ाई ने तौहीन है, खिंजीर कहना खिंजीर दी तौहीन है, क्योंकि खिंजीर गुस्ताखी रसूल नहीं। मर्ज़ाइयों पे लानत, और छोड़ो जी पर लानत है, असि तकरीर ही कभी नहीं की थी हम हुजूर की खत्मे नबूवत पर। जो रोटे में लिफाफे में बात बात डाल, जब आप बात करेंगे तो ऐसे ही होगा ना। आप अपने बच्चों को क्यों नहीं बताते पैदा होने के बाद जब सन्ने शऊर को पहुंचाओ पुत्रा, और हुजूर आखिरी नबी नु ख्याल करी सदा, जब तुसी ऐ दस्या होंदा ते सानू तकरीर दी लोड़ ही नहीं सी रहनी, सानू खत्मे नबूवत दी लोड़ ही नहीं सी रहनी। ऐसे क्यों मिर्ज़ाई जमदे, क्यों गुस्ताख जमदे? इस वास्ते कि तुसी सारे दाऊ पेज दस्ते हो अपनी औलाद नु, कदी ये नहीं दस्या पुत्रा तू ही सुन्नी, तेरा दादा भी सुन्नी सी, मैं भी सुन्नी, मेरा तेरा दादा भी सुन्नी, तेरा परदादा भी सुन्नी, और कदे दा अब्बा जी ते बहुत सारे सुन्नी, तेरा को समझा देंदे कि ओ सुन्नी रवि जेड़ा दाता भी है मेरी नु मनना। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਪਹਿਚਾਣ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਦਾੜ ਤੇ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਦੀ? ਹਾਂਜੀ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਆਦਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਤੋਂ ਚੱਲੇ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਤੇ, ਲੈਣ ਦਾੜ ਤੇ ਵੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਸਾਰੇ ਚੱਲੇ ਹੋਣੇ, ਤੇ ਅਜੇ ਇਤਨੀ ਸਦੀਆਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈਆਂ ਤੇ ਅੱਜ ਵੀ ਦਾੜ ਤੇ ਜਨਾਬ ਦੇਸੀ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ ਤੇ ਸੁਣੀ ਦੀ ਅੱਜ ਪਹਿਚਾਣ ਮੁੱਕ ਗਈ, ਉਹਨਾਂ ਕਹਿ ਛੱਡਿਆ ਸੀ ਅਲੇ ਸੁਣਨ ਤੇ ਸੁਣੀਆਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੂ ਪੈ ਹੋਏ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਅਲੇ ਸੁਣਨ ਬਣ ਗਏ। ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਐਡੇ ਕੁਝ ਗੱਲੋਂ ਤਾਂ ਖੜ ਸੁਣੀ ਕਾ ਨਾਂ ਦੀ ਲੋੜ ਕਿਹੜੀ ਐਡੇ ਜਨਾਬ? ਹਾਂਜੀ, ਸੁਣੀ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਆਜ਼ਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਪੇਸ਼ਵਾਏ ਸੁਨੀਆਂ, ਕਸ਼ਫੁਲ ਮਾਜੂਦ ਵਿੱਚ ਆਪ ਨੇ ਲਿਖਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਪੇਸ਼ਵਾਏ ਸੁਨੀਆਂ, ਯਾਨੀ ਇਮਾਮ ਆਜ਼ਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਸੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪੇਸ਼ਵਾ, ਤੇ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਖੜੇ। ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਕੌਣ ਹੋਏ? ਸੁਨੀ। ਅੱਜ ਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋਲ ਪੁੱਛੋ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ, ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਸਾਦਾ ਮੁਸਲਮਾਨ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਦਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਡਿੰਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਡਿੰਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ, ਹੈ ਜੀ ਇਮਾਮ ਆਜ਼ਮ ਅਬੂ ਹਨੀਫਾ ਪੇਸ਼ਵਾਏ ਸੁਨੀਆਂ ਡਿੰਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨ, ਸੁਲਤਾਨ ਉਲ ਹਿੰਦ ਡਿੰਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨ। आज मुसलमानों ने मैं तो किसी फिरके में नहीं पढ़ना चाहता, इस लैंड च लग जड़ी शेरां दी लैंड है। हां, गिद्दड़ भी होया तो कहणगे शेर ही जा रहे हैं। हां, गिद्दड़ होके तू शेर पढ़ना चाहता? अमा शेरों ने जहां बसता ही सिलसिला रूबाल हीला चसाम बकुसरत, ई सिलसिला रहा तमाम दुनिया के शेर इस पिंजरे में बंद है, अनफियत के पिंजरे में बंद है। क़यामत तक कोई लोमड़ी इस पिंजरे को तोड़ नहीं सकती, हुज़ूर गुलाम, हुज़ूर के गुलामों का कछार है। अहले सुन्नत बनो। कहो जी कौन सा सुन्नी? लगे दाता दी हजमेरी को मानने वाला सुन्नी, इमाम अहमद रज़ा बरेलवी को मानने वाला सुन्नी। साढ़ा उतार एक जमील तबलीग जमात है, बड़ी तकरीर करता है। मैं कह जी की कर रहे, कारों में रोया, इजारों में रोया, यारों में रोया, बाजारों में रोया, तकरीर कर रहे, ऐ तकरीर है हुजूर के बारे तू कहना, ऐ तकरीर वो करता है, दारों में रोया, मिजारों में रोया, यारों में रोया, बाजारों में रोया, ऐ वो तकरीर करता है हुजूर के बारे में। मैं कब कमीने आज हुजूर की इज्जत की कोई गल करनी है तो इमाम अहमद रज़ा बरेलवी पढ़ा, वो कमाल हुस्न हुजूर है के गुमान नक्श जहां नहीं, यही फूल खार से दूर है, यही शम्मा है के दुआ में, करम है चाहे बता तेरा, नहीं सुनता ही नहीं, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। आगे आला हजरत फरमाते मैंने कोई दस आज तक 30 लाख दे इना दे इत्तेमा हो, 3 दिन में किसी ने हुजूर दे चेहरे अनवर दी गल कीती होवे किसी, फिर किस के गल दी तकरीर करना? इते सहाबा भी पूछया, हजरत अम्मार बिन यासर दे पोतरे ने जाके हजरत रुबई बिन ते मुअफ्फज़ कोल माई जी बुड्ढे सन, हुजूर इना दी शादी ते तशरीफ लै गए, इन्हों के अब्बा जी ते इन्हों के चाचा जी मैदान बदर शहीद हो गए सर, इस बच्ची की शादी जो हुजूर खुद तशरीफ लै गए हजरत रुबई बिन ते मुअफ्फज़, और रुबई नाम हजरत आला हजरत बरेलवी ने अपने खलीफा मौलाना ज़फरुद्दीन बिहारी की धी का नाम रखा। उन्होंने लिखा आला हजरत ने हुजूर मेरे घर धी पैदा हुई तो ना दसो, आला हजरत फरमाया हुआ पूरे बरे सगीर किसी की धी का नाम नहीं होगा जो मैं रख रहा। आला हजरत ने मौलाना ज़फरुद्दीन बिहारी की धी का नाम रुबई रखा, और वाकई तुम कभी सुना किसी का नाम नहीं सुने, लोग रखते ही तो टोनी पोनी रखते, किसने ना रखना।
ਤੇ ਰੁਬਈ ਬਿੰਤ ਮੁਅੱਜ਼ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਖੁਦ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਗਏ ਤੇ ਦੱਸਿਆ ਕਾਇਨਾਤ ਜਿਹਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਜਿਹਾ ਮੈਂ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਯਤੀਮ ਨਾ ਸਮਝਣਾ ਭਾਈ ਇਹਦਾ ਚਾਚਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਿਓ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ नमाज का भी पूछा होगा लेकिन नकली बात भी कर रहा ये भी तो साहबा ने पूछा ना उन्हें क्या सिफील अना रसूल अल्लाह हुजूर दी कोई शाम ते दसो क्या बढ़ के चमका था कमर बेपर्दा जब वो रुख हुआ ये भी नहीं वो भी नहीं साढ़े बुजुर्ग ने हुजूर दी शान जान की घर में रोया निजारों में रोया जो बात है करने वाली रसूल अल्लाह नाल ऐ जो हुजूर दी शान बयान कर रही किसी साहबी ने ऐसी बात की मासन हो साहबा दी बोली बोलो जय मंद रजा दी नहीं आंदी मासन मिन का नाम तरह कत तो आए नहीं वाजमल मिन का नाम तले दिन ने साओ खुलिता मुबल्ला मिन कुल ऐब जानना का कद खुलिता का मौत शाओ मा फकत अल माजून मिसल मुहम्मद मा मिसलहु यौम अल कियामत युफकद रफीउ माल रिफाती इंतहा वजाहु का या रसूल अल्लाह जाहु हुजूर शान तो तुम्हारी शान है इदा इंतहा ही कोई नहीं साहबा कहंदे ने इंतहा कोई नहीं साड़ी कौम कहती ओ जी पर तकरीब सुनी कमाल की थी हजारों में रोया हजारों में रोया मैं कहा आला हजरत इन गल नहीं की थी रोया आला हजरत फरमाते ना खाक गुफ्ता तो बस उनके आने ही की देर है फरमाया क्यामत गुनाहगारन एंड तसल्ली देती फरमाया खाक गुफ्ता तो बस उनके आने ही की देर है खुद वो गिर कर सजदे में तुमको उठाते जाए खुदा ने वो गुस्सा दे दी है दामन महबूब को जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे ये हजारों में रोया हजारों में रोया हमारी दुंगा फिर क्या तकरीर करता है मैंने कहा तकरीर कभी कुछ चाची को तकरीर सीखनी है तो इमाम रब्बानी से आज सुनिए ने मनाया यौम मुजद्दद अल फिसानी कोई भी मनाया इन्हें जरूरत ही कोई भी है यौम मुजद्दद अल फिसानी मना चलो जी इन्हें इस तरह डाले ना अहले सुन्नत व जमात की उलमा की जिम्मेदारी है दो अगर दो पंजी अठाई नहीं मना सकते तो कम अज कम यौम मुजद्दद एक दिन तो मना लो अपनी मस्जिद कम अज कम एक दिन जलसा रखो खुद ही तकरीर करो किसी मौलवी को बुलाने की लोड़ ही नहीं ना कहो जी ला इलाहा इल्लल्लाह की हिफाजत की थी मुजद्दद साहब ने ला इलाहा इल्लल्लाह की हिफाजत की थी राम रहीम एक और एक साडा भी एक मुजद्दद है जेड़ा सिखा दे यहूदियों दे हाथ हाथ पा के कहदा ये जनाब जनाब ये सारे अमन वाले हैं मैं कहो मुजद्दद अल फिसानी फिर क्यों जा हाजिर हुआ मैं शेख मुजद्दद की लहद पर वो खाक के जेरे फलक है मतला अनवार उस खाक के जर्रों से शर्मिंदा सितारे उस खाक में पोशीदा है वो साहिब असरार गर्दन न झुकी जिसकी जहांगीर के आगे जिसके नफस गर्म से है गर्मी अहरार वो हिंद में सरमाया मिल्लत का लगे वो अल्लाह ने बर्बाद किया जिसको इकबाल कहना मैं हाजिर होया भाभी कहने कबर में क्या होता है मैं कहा दाड़ियां दे दाड़ियां ने मसले छाड़ बोलियां दे दाड़ी मुंडे कोलो कुछ इकबाल कोलो कबर में क्या होता है कहना मैं जब हाजिर होया ते अनवार तजलियात बरस रहे सुभान अल्लाह क्या होता है मैं कहा इकबाल तू दस है इनन इकबाल तू मैं इकबाल दाड़ी मुंडिया तू दस दाड़ी मुंडा के जे तू क्या मुजद्दद साहब दी कबर ते कहना हा क्या बात है मुजद्दद साहब दी कबर तो जदों पहले इकबाल दी तमन्ना पता की सी और जरा नटेशी सी ना जर्मनी का मजदूर उसके बारे एक बात बड़ा परेशान रहा सारी जिंदगी एक बात परेशान रहा कि उबला दरमान बता अल्लाह नरफ अज मकाम अब्दहु बेगान रफ एक बात कहता वो ला इलाहा तक तो पहुंचा वो मजदूर लेकिन इल्लल्लाह तक न पहुंचा इकबाल कहना काश बूते दर जमाने अहमद ता रसीद बरसूर सरमद इकबाल कहना हाय अफसोस है यार मुजद्दद अल फिसानी दे जमाने च होंदा ते आपने उदा हाथ पकड़ तक रब न पहुंचा देना पता है इकबाल का नजरिया उस वक्त तक सी जब तक इकबाल मुजद्दद साहब की कब्र पे नहीं गया जब मुजद्दद साहब की कब्र पे हाजिर होया फिर इकबाल उतो लेके की निकलया कहंदे शिर्क होता है मैं कह इकबाल को पुछती हुई जी तौहीद लेके निकलया इकबाल उतो नारा ला देता उन्हें क्या अगर होता वो मजसूबे फरंगी इस जमाने में इकबाल उसको समझाता मकामे किबरिया गया साडे उस फकीर है वो जो फकीर से और हजरत इमाम रब्बानी मुजद्दद अल फिसानी पता है वो तारिक जमील और क्या तकरीर करती या अल्लाह थल्ले आ मैं तेरे पैर पमा मैं कहा कमीना ओ थल्ले आन तो भी पाक
ਉਹਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਵੀ ਪਾਕ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਸਮਝ ਅਜੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਇਹ ਥੱਲੇ ਛੱਲੇ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਇਕਰਾਮ ਕਰਨੀ ਤੇ ਐਂਡ ਕਰ ਹਜ਼ਰਾਤੁਲ ਕੁਦਸ ਚ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਰਬਾਨੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਪਿਸ਼ਾਬ ਕਰਨ ਗਿਆ ਤੇ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਬਰਤਨ ਜਿਸ ਭੰਗੀ ਚੁੱਕਦੇ ਸਨ ਨਾ ਜਿਸ ਬਰਤਨ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਮੁਜੱਦਿਦ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਉਸ ਬਰਤਨ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਲਿਆਇਆ ਮੈਂ ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਧੋਤਾ ਧੋ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਖੁਸ਼ਬੂ ਲਾਈ ਤੇ ਮੁਜੱਦਿਦ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕੱਪੜੇ 'ਚ ਲਪੇਟਿਆ ਤੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਦੀ ਲੋੜ ਆਉਂਦੀ ਸੀ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਇਸ ਬਰਤਨ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦਿਓ ਪਰ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਇਹਦੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਉਹਦੀ ਤੌਹੀਨ ਹੋ ਗਈ ਮੁਜੱਦਿਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰੇਗਾ ਥੱਲੇ ਆਇਆ ਤੌਹੀਨ ਥੱਲੇ ਆ ਤੇ ਮੁਜੱਦਿਦ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਗਾਇਬ ਤੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਨਾਂ ਦਾ ਇਤਨਾ ਇਹਤਰਾਮ ਕੀਤਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਤੇਰਾ ਨਾਂ ਹੁਣ ਬੁਲੰਦ ਕਰ ਛੱਡਿਆ ਜਦੋਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਮੈਂ 100 ਸਾਲ ਇਬਾਦਤ ਰਿਆਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਮਕਾਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਣਾ ਜਿਹੜਾ ਰੱਬ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਇਤਰਾਮ ਨਾਲ ਰੱਬ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਕਾਮ ਦਿੱਤਾ ਅਖਬਾਰਾਂ ਤੋਂ ਚੁੱਕਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਗਲੀ ਨਾਂ ਮਹੱਲੇ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਪੂਰਾ ਗੁੰਬਦ ਖਜਰਾ ਛਾਪ ਕੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਵਾਲੇ ਜਨਾਬ ਛੱਡੀ ਜਾ ਰਹੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਹੁਣ ਡਰਾਈਵਰ ਤੋਂ ਚੱਲ ਅੱਲਾ ਸਾਈਕਲ ਤੇ ਬੰਨ ਆਪਣਾ ਥੈਲਾ ਤੇ ਫਿਰ ਚੁੱਕ ਕਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਥੱਲੇ ਆ ਇਹ ਤਕਰੀਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਤਕਰੀਰਾਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀਆਂ थले 6 जमीन और हर जमीन हुजूर की तरह एक होर खातम है आला हजरत बरेलवी पता उन्होंने की नारा रगड़ा लाया पहले तो आपने फरमाया कि कल्बो जिगर सोफ्त कल्बो जिगर जी गुफ्तगु आला हजरत फरमाने मेरा जिगर भी जल गया ते मेरा दिल भी जल गया जब कसम नानोतवी ये गल की थी अगो अहले सुन्नत नु की आला हजरत फरमा इहजरु या युहन्नास इहजरु फरमाओ लोगो ऐसे लोगों को बचना जेड़ा मकाम रसूल नहीं समझ सकता मुस्तफा मेहरस ताबा बिल यकीन फरमाया हुजूर ही सूरज इसमें कोई शक नहीं और मुंतशिर मुंतशिर नूरश बतबकात जमीन आला हजरत फरमाते हैं हुजूर खातम एक ही है हुजूर का ही नूर 70 जमीन खले जा सुभान अल्लाह ए आला हजरत अगली गल को डाडी मौलाना रूह लिखा जेड़ा बैंगा बंदा होना एक दे कितने नजर आवे बैंगे तो हमेशा ही दो नजर आवे मौलाना रूम ने कैद लिखी फरमाने के शागिर्द सी उस्ताद ने उस्ताद साहब ने क्या तो बोतल चुप के लिया वो शागिर्द अंदर गया थे वो कहने लगा उस्ताद जी दाएं वाली लियावांगे बाएं वाली ऐसी तो बहंगा तो उस्ताद ने क्या भी बहंगा पान छाट के बोतल चुप लिया वो फिर जो तो अंदर गया तो कहता उस्ताद जी मजाक कर दे बोतल दे दो पहिया मौलाना रूम फरमाने उस्ताद साहब कहने लगा एक तोड़ दे दूसरी लिया जब उन्हें एक तोड़ी तो दूसरी भी गायब हो गई लेकिन मौलाना रूम नतीजा की कड़िया फरमाया दुनिया उत्ते जड़े अल्लाह रसूल दी मोहब्बत दो समझते रहे और तौहीद की आड़ में मोहब्बत रसूल वाली बोतल तोड़ दी फरमाया क्यामत के दिन उनको अल्लाह की मोहब्बत वाली बोतल भी टूटती हुई नजर आएगी दो मोहब्बत है कोई नहीं मौलाना मौलाना ने तो एक गल की थी ना भाई बैंगे नु एक दे लेकिन आला हजरत बरेलवी जिस समत आ गए सिक्के बिठा दिए तारीख 1400 साल यो जे शेर किसे नहीं किया जड़ आला हजरत कासिम नानोतवी नु शेर लाया आप फरमाने दो हमी बिन यकरा अहवला मौलाना आला हजरत फरमाने आज तक तो यही सुनया सी कि बैंगे नु दो नजर आंदे दो हमी बिन यकरा अहवला अल अमाजी हफ्त बिन अल अमा फरमाया दुनिया ते वाहिद बैंगा वेख्या जिन एक ते सत नजर आए ये इमाम अहमद रजा बरेलवी सासी होना ने मंगना दलेर वो हमारे बुजुर्गों ने कोई ऐसी बात नहीं की कि जिसकी वजह से मौलाना आकर परेशान हो गए मौलाना बैठे हमारे ये परेशान हो गए हजरत साहब बैठे असी सर झुका के ते मुंह झुका के लाहौर आ गए क्यों जी वाली खाते ते बड़े ने बकवास कीता साडे बड़े आ ए ते बड़ी मस्जिद तुसी बैठे हो साडे बड़े मैं मुमताज कादरी जी गल करन लगा साढ़े बड़े सामने बुजुर्ग फांसी का फंदा अगलिया बन दिता मौलाना सैयद किफायत अली काफी सामने फंदा बन दिता अगलिया ते सवेरे बुढ़े शाहजी नु फांसी वास्ते ले जा रहे अंग्रेज ते शाहजी आए चले चाहिए तो सी अंग्रेज कम दे और शाहजी कम दे अंग्रेज कम लग पे इस बुढ़े नु होया की मैं कहा बाबा उस वेले पुकार के उन्होंने कह रहे सी पागल दे पुत्रो सरेदार भी पुकारा लबे बाम भी सदा दी मैं कहा
کہاں پہنچا تیری دید کی لگن ساڈے بابے اہل جاندے ہیں پھانسی دے پھندے دی طرف حضور دی تازہ نعت لکھی پڑھی نہیں الگ بڑے بڑے جناب پہلوانوں دے ذکر ختم ہو جاندے ہیں جدوں پھانسی دا نام سنن تے ساڈا بابا پھانسی دے پھندے دی طرف جاندے ہیں تازہ تازہ نعت لکھی ساجد میر تو کی کہندا وی جلوس بند کر دیں گا ساڈے بابے تے پھندے ویکھ کے نہیں ہلے اے گاندھی پھندے ویکھ کے نہیں ہلے فیض احمد فیض بندہ تے چبڑے شیر بڑا بڑا کہہ گیا کہندا مقام فیض کوئی راہ میں جچا ہی نہیں جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے بس کہندا جب حضور نو ویکھیا تے پھر اور کوئی جچا ہی نہیں جتھے کچھ ٹاپ کر دے بس جو کوئے یار سے نکلے تو سوئے دار چلے اہل سنت دلیر عمر ساڑے بڑے نے کوئی بابا جی دی نات سنا دیو پھانسی تے پھندے دی طرح ایسے نات پڑیاں نہیں آن کوئی میں بھی پڑھی مولانا بھی شیر پڑھ رہا سا ایتھے پڑھنا کیڑا مشکل ہے گڈی وچ گڈی اڑدے اڑدے آئی لاہور پھر اڑدے اڑدے واپس چلی جائے گی جناب کھانے پینے دا سامان بھی اسی رکھیا منڈے نوں کھاؤ جناب اے جناب ایتھے نات تقریرا کرنی ہے کیڑا مشکل ہے کو مشکل ہے پھانسی دا پھندا ہوے انگریزاں دی حکومت ہوے ہے جی تے بڈھی جان ہوے تے پھر پھانسی دا پھندا وے کہ شادی نات پڑھن کوئی گل باقی رہے گا نہ چمن رہ جائے گا پر رسول اللہ کا دین حسن رہ جائے گا یہ ساڈے بابے پھانسی چڑھے تے اج مسجد ویکھ کے میں اتنا خوش ہویا بھائی تسی اتنی سونی مسجد تے بنائی ہوئی تے حضور نے حضرت تمیم داری نو مسجد ویکھیا جب انہوں نے چراغ جلائے تے حضور نے پتہ حضرت تمیم داری صحابی نو کی دعا دتی فرمایا اللہ تعالی روشن کر دے وے تو جویں اسلام نو روشن کیتا اور نورانی صاحب کی بلا فرمان دے سن کہ سنی سرمایہ دار سارے مر گئے انہیں ساڑی مسیدہ ہی تعمیر نہیں ہوندی ہیں 5 روپے چندہ 10 روپے چندہ لیکن ہن سنی دلے رن آج نورانی صاحب زندہ ہوندے تو اڑیا مسیدہ پھر کے بہت ہی خوش ہونا یہ حسرت لے کے چلے گئے دنیا کو نورانی صاحب لیکن کل عطی اللہ دے کے غلط لکھے ہوئے تسی ایک حمزہ رہ گیا بھی میں جتے جانا پہلے یہ پڑھ دا بھائی مطلب پوری ایتا بیت کی لکھی ہے نا غیر بیت کی اجے تو میں اور لکھا تے کئی اور صحیح اچھی طرح لکھیا کرو اے جڑا مسیتی عالم ہوندا او دی پہلی دلیل ہوندی بھائی تے پڑھا لکھا بندا یا ان پڑھے بندا اے قران ویکھ کے سامنے رکھنا سی بھائی اک الگ چھڑ دیتا ہے تسی کل اتی ایک تے اتی ہو جمع الف تے کلا دا الف ایک الف لایا رہ گیا اپنا اس واسطے کہ جے او خیر ہے تو بات مسئلہ ہو رہے جتھے بغیر پہلا کلمہ بھی کسی نے نہ آیا ایم این اے تے ایم پی اے سارے نے لا الہ الا محمد رسول اللہ جڑا پڑھ دے رہا خیر او تو لے کے تھلے تک کوئی کام چل رہا کوئی بات نہیں پڑھے لکھے پھر کہتے ہیں ہم نبی کی عزت کی بات کریں گے میں کہتا ہوں کلمہ نہیں پڑھنا آتا نبی کی عزت کی بات امام احمد رضا بریلوی کرے ہاں وہ بات کرے اور سمجھ آئی کہ کوئی کوئی باقی رہے گا پر رسول اللہ کا دین ہے اے محفل بابے سجا گئے برے صغیر جو ہے پھانسیاں جھول دے گئے اج اسی محفل بیٹھ کے کر رہے ہیں اج اسی جناب فرجاں بھریاں پورے سال دے دانے اندر پین پورے سال دے جناب کی کہنے شاول اندر پین پھر بھی بھوک پئی پاکستان میں پورے سال دی چیزاں اندر رکھی پھر بھی بھوک پئی بھوک نہیں ملنی میرے آقا نے فرمایا اے منہ قبر دی مٹی بھرے گی اس کو پہلے نہیں پاس سکتے بالکل ہاں اے تو ہو نہیں سکتا تیرے منہ سے جو بات نکلی وہ ہو گئی بس بھوک کو پایا گئی پاکستان نے بھوک ہی بھوک جدر ویکھو بھوک تے برائلر تے تعلیم دے نام تے اپنی دیاں کوئی مری بھیج رہا کوئی باہر پڑھن بھیج رہا تعلیم دے نام تے دیاں بھی میں کہ جڑی دی بغیر تیرے تو حج تے نہیں جا سکتی مری کیویں جا سکتی میں نے دس ہاں غائب بیٹھ کے قران پڑھاؤ کدھر لے جا رہے ہو کیڑے پاسے جا رہے ہو کوئی سمجھ آ رہی جے اے بی سی دی نو ٹکر دیندی تے یار الف لام میم نہیں ٹکر دیندا کدی سوچا تسی آخر کی ہو گیا کفر نے تو اے بی سی ٹکر دے وے کہ مسلمان نو الرحمن اللہ مل قرآن ٹکر نہیں دیتا
किसी की धी भुखी मर जाए रहमान पढ़ दिया तो मैं गर्दन पहले लगा दिया तो उसकी धी दे घर इतनी रोटी होगी रहमान पढ़ाए तो सही मुसलमान केड़े पासे जनाब चले जा रहे और कुरान कंडा पे सुटी जा रहे हैं छोड़ो जी तरक्की करिए मैं कहो करो तरक्की लेकिन दामन मुस्तफा ध्यान तक रखो ये छोड़ के केड़ी तरक्की है फिर के गली गली तबाह ठोकरे सबकी खाए क्यों दिल को जो कल दे खुदा फिर तेरी गली से जाए साढ़े भी बड़ी तरक्की होने लगी तंजीम मदारिस जी अठवीं का निसाब दाखिल कर दिया गया खुदा बंदे मौलवी को भी थोड़ा सा पढ़ना होना चाहिए मैं जी फिर मतलब डॉक्टर को भी जूते काटने का तरीका तो आना चाहिए कम से परेशान ना हो एक वाक्य बड़ी मजे वाला ए काजी अयाज ने लिखा हुजूर की इज्जत वास्ते सिर्फ दिल च ख्याल आ जाए तेरा बख्श देना है काजी अयाज ने लिखा के फरासान का बादशाह अमर बिन लैस एक दिन बड़ा भैड़ा जिहा बंदा सी ते बख्शिया गया ते ख्वाब विच किसे नूं मिलिया ते उहने कहा मा फाल अल्लाह बिका दस ओए रब ने तेरे नाल की मामला कीता है फकाला गफर ली उहने कहा रब ने ते मैनूं बख्श दित्ता है उहने कहा फकीला बिमाजा उहने कहा क्यों बख्शिया तेनूं रब ने ऐ सुना मुसलमानो दो असां झंडियां लाईआं ते रब साहिब नाराज हो जाएगा मेरे हबीब दी इज्जत ते तू झंडियां क्यों लाईआं दो देगा खड़का दितियां ते रब नाराज हो जाणा वे मेरे हबीब दी इज्जत दी आमद ते तो देगा क्यों पकाईआं गरीब नूं रोटी क्यों खवा दित्ती ओ खुशी दा इजहार क्यों कीता है ऐ बादशाह बड़ा गलत है उहने कहा रब ने तैनूं बख्शिया क्यों ओ कहंदा की है कहण लगा काला साहिब तो ज़िरवत जबल यौम फाशरफ तो अला जुनूदी कहण लगा मैं इधर पहाड़ दी चोटी ते चढ़िया ते थल्ले मेरा लश्कर सी उठी ते फशकर अल्लाह ली ज़ालिका अल्लाह ने मेरी इस तमन्ना की कदर की थी ते वगफर ली रब ने मेनू बख्श दिता सुभान अल्लाह दसा मुसलमाना नबी की इज्जत के बारे दिल च ख्याल आवे ते रब नु बख्श देवे ते जिने वक्त दे गवर्नर नु सताई गोलियां मारियां होवन रब सुभान अल्लाह ओदे नाल रब नाराज हो जाएगा कि भाई तू मेरे नबी की इज्जत वास्ते इतना बड़ा काम क्यों कीता है पत्नी जिंदा ही ना हो फिर वापस आ गया ये गल कर कोई भी आती गाजी मुमताज वक्त का गवर्नर होवे वक्त का हुकूमत भी उन्होंने होवे ते पीछे भी उन्होंने पूरे यहूद नसारा खड़े हो ते बदलो है हुजूर दी इज्जत का काम बदलो है सानू कोई नहीं वारिस ते होवे कांस्टेबल ना हाफिज ना कारी ना मौलवी ना सूफी ना जाहिद ते सताई गोलियां मारे सताई गोलियां मारन तो बाद फिर थाना को सारे हाथ बदे हो फिर उस वे नाक पड़े या रसूलल्लाह तेरे जाने वालों की खैर इस वास्ते मुताल कादरी आज असी 4 जनवरी में कर रहे हैं लब्बैक या रसूलल्लाह मुस्लिम मस्जिद में कराची आते लाहौर मुताल कादरी के वालिद ना कल मेरी गल वैसे तो हमेशा ही होती रहती जब तो जुमरात मुलाकात करके आते ते मैं कहा बाबा तू जरूर आना है लगे जी नाम मैं कहा ऐ नहीं तू आना है कहना नहीं जी मैं आवांगा मैं कहा तेरा ना आना पता है की हो रहा है मैट्रिक करन ते लोग इनाम देंदे हां जी मेरा पुत्र पहली फर्स्ट डिवीजन जाया
Yeah!
इस वास्ते मैं तो नसीहत कर सारे मजमा फिर जमा हो गए। मैं आके पुलिस वाले खबरदार जनाब साढ़े पत्थर मारो। उन्होंने मेरे गोडे आके नप लै मेरे पैर नपण गए जी असी नहीं मारिया। वील उ बंदा हो पुलिस वाले एक चंड मार दे मैं इधर किधर सुट दें दे। लेकिन उन्होंने पता सी कुत्ता आम नहीं ए गाले पट है पट्टे मारे को कोई नहीं मारता लुगेड़ में लोग मारते होंगे। पुलिस वाले गोडे में मेरे नहीं नप खड़ोते उन्होंने पता सी हो ना हो मेरा जिक्र हुजूर में हुआ वरना बादे सबा मेरी तरफ देख के मुस्कराई क्यों। हुजूर की गुलामी इख्तियार कर ली और किसी दो नंबरी नहीं करनी। बस ऐ महफिलों का एक मकसद है कि आज हुजूर की सूरत इतनी पकाओ कि कबर एक फरिश्ते आंदे जाम तक उन्होंने जब तो कहने दस इन्हों के बारे की कहना आंदा सी हुजूर के गुलाम कदम च गिर के कह के मर के पहुंचा हो या इस दिल रोमार के बस इतनी मकसद है ना महफिलों का और ना कोई मौलाना का मकसद है ना हजरत साहब काजी साहब ने लगी ना इतना मकसद है सूरत शाला पेशे नजर रहे वक्त नजाते रोजे अशर कबर ते पुल थी जद होसी गुजर सब खोटी। आज हुजूर की सूरत पकाओ लहाद में इश्के रुखे आला हज़रत फरमाते हैं हुजूर के चेहरा अनवर का जड़ा ना चराग को दिल में चसी दाग लिया ते जब कबर जावोगे लहाद में इश्के रुखे शाह का दाग लेके चले अंधेरी रात सुनी थी। आला हज़रत फरमाते हैं जिस दिल में इश्के रसूल होएगा ना कबर जाने उसकी कबर रोशन हो जाएगी। बस यही मकसद है मौलाना नदीम साहब इन्हों का नाम है कोई नहीं लिया ए बच्चा है ये बड़ी मोहब्बत करना की नाम हाँ साजिद अब्बास मदनी मेरे ना बड़ी मोहब्बत करना अल्लाह वास्ते मोहब्बत करना तुसी सारे अल्लाह वास्ते मोहब्बत करने हो अल्लाह ताला बस तुहाडे नाल और किसी ने मेरी गल लाडी लगी हो ना ते इंज नहीं करना शीशा अगर अपनी शक्ल गलत नजर आवे ना तो शीशा लोग नहीं तोड़ते बल्कि अपनी शक्ल सही करा दे। मेरी गल अगर डाढ़ी भी हो तो मैं हुजूर की मोहब्बत करना और हुजूर की मोहब्बत घोड़ा बेलगाम भी हो जाए ना यानी घोड़ा काबू भी नहीं रहे तो हुजूर फिर भी दुआ देने बिल्कुल मैं हदीस तो साबित है बात हुजूर फिर भी दुआ देने या बा कतादा दा साहिब कल्ला हजरत अबू कतादा दा घोड़ा है अगे जान लगा ते हुजूर वो रोक रोका मैं पीछे या अय्युह अल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदय अल्लाह माय अल्लाह रसूल तो पहल नहीं करनी घोड़ा अगे जा रहा है उन्हें पीछे छिकया हालांकि घोड़ा हुजूर दे ऊंटनियां इज्जत वास्ते जा रहे सी काफिर लुट के ले जा रहे सर घोड़े नु पीछा छिकया फिर अगे होया फिर पीछा ते हजरत अबू कतादा दे घोड़े दे सीने च आवाज पैदा हुई ते हुजूर ने पीछा मुड़ के देखा भाई मेरे गुलाम का घोड़ा बेकाबू ते फरमाया अच्छा इमदे या अबा कतादा दा साहिब कल्ला फरमाया तेरा घोड़ा बेकाबू हो रहा मेरी इज्जत और नामूस वास्ते जा तुझे आगे जाने की इजाजत है तू जा फिर भी दुआ मिलती है अल्लाह ताला इस वास्ते मैं बेकाबू होगा हुजूर की मोहब्बत से। वैसे मैं बड़ा मस्कीन आदमी हूं लेकिन जब हुजूर की इज्जत की बात होवे तो फिर हजरत फतह मक्का के मौके पे हजरत साद बिन उबादा जब वो क्या नाल यौम यौमुल मलहमा आ यौम तुस्तानुल काबा हटाए आज काबे में जी बंदे वट दे आवे आज जनाब कोई नहीं बचेगा। एक बंदे ने शेर लिखे उस मौके उते एक जनानी नु दिते उन्हें कहा जाओ हुजूर दी ऊंटनी दे सामने जाओ ते ए शेर पढ़ो आज साद बिन उबादा की करवे ते उन्हें जाके शेर पता की पढ़े उन्हें कहा जनाब या नबी अल हुदा इलैका लजा हय्यु कुरैश वला तहीन लजाई हुजूर आज कुरैश का कबीला आपसे पनाह मांगता है आपसे पनाह चाहता है मांगता नहीं पनाह चाहता है आज इनको माफी दे दी जाए हालांकि माफी का वक्त गुजर चुका है और अब इन सादन यूनी तो कासिमत जहर बयाल हुजूर ने वलबत आए ये साथ आज मक्के के रहने वालों की कमर तोड़ना चाहता है खजरजियों लो यस्तदियो मिन अलगैज रमाना बिन नसर वल अवाई हुजूर इस खजरजी को रोकिए इसके अगर बस में चले तो आज ये आसमान का जो हवा और नसर सितारा है हम दुश्मनान रसूल को तो वहां उठाकर फेंक दें हुजूर इसको रोकिए। आगे जेडी उन्हें गल की थी ना उस शेर च ऐ बात है हुजूर दी इज्जत तो ते गल होंदी है जे चूंके चनाचे ऐसे बात नहीं होती पता है उन्हें शेर की क्या उन्हें कहा फन हयन ना हु हुजूर रोकिए फैन ना हु असद और उसदे हुजूर ये तो बिफरा हुआ शेर है लदल गावे इन दवाले के दिमाई हुजूर ये ऐसा शेर है जो खून पी रहा हो तो उसको कोई छेड़ दे तो ये तो खून पीने वाला शेर है तो जब नामूस रिसालत पर बात हो तो अगला भी बोले यार कोई शेर बोले सी हाँ जी बस सुनी थी वो बस लिफाफे में पाट वाट कर बात लिफाफे में तो साबी नहीं गल की थी
اگلے اج گل کرو کہ اگلا بھی بول اٹھے چھ روکیے روکیے حضور کا شعر آ رہا باقی اسی مسکین ہاں حضور کے در دے کتے بھی نہیں پڑتے اعلی حضرت بریلوی محبوب سبحانی کے بارے کیا کہ دوشے در در سے سجر سج سے مجھ سے جس کو سمجھ ہے اعلی حضرت بریلوی سے گل کیتی حضور محبوب سبحانی تہاڈی نسبت گھر نہ باہر بیٹھا کتا کتے دی نسبت گھر نہ تے احمد رضا دی نسبت اس کتے نہ یہ حضور کے غلاموں کی بات ہے رہے گا یوں ہی ان کا چچا رہے گا ہوں آخری شعر پڑھتے ہو تاکہ ساری دنیا کو پتہ چلے بھائی سنی دبن والے نہیں اساں رسول اللہ کی عزت اور عام ناموس کی گل اہم کر کی صدا کرنی رہے گا یوں ہی ان کا چچا رہے گا اے تو پیچھے بیٹھے ہو بھائی دلال ہو گئے ہو میرے دانے بندے بند کر کے نعرہ لاؤ رہے گا یوں ہی ان کا چچا رہے گا اجے نہیں ممتاز قادری دے کول آواز نہیں پہنچی رب تے پہنچا سکدا نہ سویرے کوئی کبھی جی کی ہو سکدا میں کہ سب کچھ ہو سکدا رب چاہے تے ہو سکدا ہاں تو ایک ڈیوٹی لائی ہوئی بھائی جناب جنازے کے بعد دعا نہیں ہوتی کیوں جی ننی ربا تو پہلے سندا بعد وچ نہیں سندا اس تو بڑا کیڑا کچھ نہیں کردا جڑا رب دے اوتے کہندا لا رب کہندا عجیب دعا و ددا ہے جدوں کوئی منگے کہندا نہیں ربا جدوں جنازہ ہو جائے پھر تو کوئی نہ پڑھ مشرک اپو تے کہندے سانو رب دے بارے جڑا پابندیاں لاوے رب رب ہے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے مولانا رب رب ہے رب چاہے تے ایتھوں ساڈی آواز ممتاز قادری نو تے ممتاز قادری وہ بندہ ہے جس نو پنج واری اج دے دن تک او دے والد صاحب نے دوبارہ میں نہیں دسیا میں نے دسیا نہیں کہ پنج واری جدوں تک ممتاز قادری اڈیالہ جیل وچ گیا پنج واری حضور نو اپنا دیدار کروا چکے پنج واری
پیش کر دے